नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल फैक्ट्स अड्डा में। आज के इस वीडियो में हम कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में जानेंगे जिसको सुनकर आप चौंक जाएंगे। तो चलिए आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। गूगल, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा सर्च इंजन है, तो क्या आपको इसका फुल फॉर्म पता है? इसका फुल फॉर्म बताने से पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि इसका कोई ऑफिशियली फुल फॉर्म नहीं है। ये इसके फाउंडर्स के द्वारा क्रिएट किया गया है, जो कि है ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ ओरिएंटेड ग्रुप लैंग्वेज ऑफ अर्थ। एक इंसान अपनी पूरी लाइफ का 1 साल सिर्फ लड़कियों को घूरने में ही लगा देता है, और उससे भी ज़्यादा एक लड़की अपनी पूरी लाइफ का 1 साल सिर्फ ये सोचने में लगा देता है कि आज क्या पहने। हमारी आँखें हमारी जन्म से लेकर के, यानी हमारी बॉर्न से लेकर के हमारी पूरी लाइफ तक सेम साइज के ही रहते हैं। ये ना तो छोटे होते ना ही बड़े होते हैं। हमारी ह्यूमन बॉडी में सिर्फ टीथ, हमारी जो दांत, यह सिर्फ एक ऐसा पार्ट है जो कि खुद को अपने से रिपेयर नहीं कर पाता है। हम जब चीखते हैं ना, तो 1 सेकंड के लिए हमारा दिल रुक जाता है। ऐसे ही और गजब के फैक्ट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।